प्रिंसिपल गोविंद पब्लिक कॉलेज अलौर खन्ना डॉक्टर नीना सेठ पचनी रिसोर्स पर्सन ऑफ द डे डॉक्टर हरसिमरन कौर बेदी डॉक्टर मोहिंदर कौर गरेवाल रिटायर्ड प्रिंसिपल गवर्नमेंट कॉलेज फॉर गर्ल्स लुधियाना ऑफिस बियरर्स एंड एग्जीक्यूटिव मेंबर्स ऑफ जीपीसी एलुमनाई सोशल वेलफेयर सोसाइटी My worthy colleagues and dear students, it gives me immense pleasure to extend to you all very warm greetings on the day. I am Dr. Ruchika Jain, Assistant Professor in Commerce, Govinda Public College and Convener of GPC Alumni Social Welfare Society. And it is my privilege to welcome you all to this webinar on the topic marriage versus living relationships. But before we begin with our today's expert talk, I would like to share with the resource persons of the day and other participants about my college and about our alumni association. Govindgarh Public College is affiliated to Punjab University, Chandigarh, a college which was established in the year 2003. But in a very short span of time, college has progressed in every field like academics, cultural, sports, NSS, NCC as well. The NSS unit of the college is ranked number one among 208 colleges of Punjab University, Chandigarh, under the able guidance of Madam Principal Dr. Neena Seth Pachni and the program officers Dr. Mandeep Singh and Professor Bangera Rupinder Kaur. About Alumni Association, the Alumni Association of the college was formed in the year 2012 under the convenership of Professor Sushma Migrant. In the year 2014, association was registered under Society Registration Act with the name GPC Alumni Social Welfare Society. More than 700 alumni are registered in this association. We have an executive committee of 24 members, including office bearers and other executive members. This association is indulged in various social welfare activities. And in this session, due to pandemic, we have begun with an awareness drive through webinars on various topics for the benefit of society at large. Dear participants, let me introduce to you our today's resource person. Dr. Harsimran Kaur Bedi is M.Com, LLB, LLM, PhD in law. Her topic of research is the concept of marriage under Hindu law and emerging varying relationships that are in the nature of marriage, a social legal study. She is an advocate by profession in Punjab and Haryana High Court, Chandigarh. She has been awarded doctoral fellowship from Indian Council of Social Sciences Research, New Delhi. She has to her credit a number of research publications in journals of national and international repute. She has attended various national as well as international workshops. She has presented 15 research papers in her field. She has been awarded and appreciated by Department of Laws, Punjab University, Chandigarh, for being the organizing committee member of National Seminar on Law and Justice and National Seminar on Law and Corporate Governance. She is the gold medalist of PU Inter-College Lawn Tennis Competition. She was awarded with Roll of Honor by GCG Chandigarh for being all-round best player of the year 2003. We are very lucky to have such a vibrant resource person today with us. So
Now I invite Madam Principal Janina Seth Pajni, a lady of distinct vision, a fountainhead of illuminating ideas, an idol of knowledge, experience and inspiration to all of us. Over to you, Madam Principal. Thank you, Dr. Ruchika. Good morning to all. Good morning to resource person, Dr. Harsingan. Nice to see you and know about vast experience and your credentials speak high. So today's seminar on the 17th of April is organized by GPC Social Welfare Society. It is a registered welfare society. They are organizing this kind of webinars for general public. And today I want to introduce you, like we have most of us are here, some of the members from alumni have joined and faculty members are there. और हमारे कुछ स्टूडेंट्स भी ज्वाइन कर गए हैं तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि थोड़ा सा आप मिक्स्ड मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन मिक्स रखिएगा तो टोटल इंग्लिश नहीं ताकि ज्यादा लोगों को समझ आ जाए क्योंकि बाहर से भी कुछ लोगों ने ज्वाइन किया है एंड आई एम थैंकफुल टू ऑल द पार्टिसिपेंट जिन लोगों ने भी ज्वाइन किया है सबको वेलकम है जीपीसी प्लेटफॉर्म पे और हम कुछ ना कुछ आज इस डिस्कशन पे पहुंचेंगे मेरा ये टॉपिक चूज करने का कारण था मुझे आपसे इंट्रोड्यूस करवाया गया कि आपकी पीएचडी की जो थीसिस है मुझे बहुत अच्छा लगा कि आपने इस पे काम किया एंड आई अप्रिशिएट यू एंड एज यू ऑल नो दैट देयर इज अ लॉट ऑफ चेंज इन कस्टम एंड प्रैक्टिसेस ऑफ इंडियन सोसाइटी एंड हैव ग्रेट इन्फ्लुएंस फ्रॉम वेस्टर्न कल्चर मींस इंडियन सोसाइटी हैज शोन अ ड्रास्टिक चेंज इन देयर लिविंग पैटर्न्स People in societies had opened up their minds to the idea of Western lifestyle and living an independent lifestyle away from the cultural and family boundaries. And when we talk about the family, then marriage सबसे पहले है कि जो हमारे दिमाग में आती है. We talk about the marriage. Normally we take it a process where the two people make their relationship. Public, official, and permanent. And in my opinion, it is one of the sacred bonds that joins two people in a certain kind of belief that lasts until death. This is my opinion. But following the Western culture, youth who have migrated outside for work or education, they want to have some kind of walk-in and walk-out like relationship. Means I like your topic that you have researched on this topic leading to the doctorate in law. So we request you to discuss what are the socio-legal aspect of these varying relationship that are in nature of the marriage. So हम यही जानना चाहेंगे कि society कहाँ तक accept करती है और इसमें plus और minus क्या रह जाता है और हमारी जो socio legal और जितने भी ethically या moral grounds पे हम उसे कहाँ तक सही या गलत पाते हैं तो discussion हम बाद में करेंगे पहले हम आपसे सुनना चाहेंगे over to you thank you ma'am And I'm grateful ki you have chosen such a topic which is need of the hour for people to understand that what is marriage and what is live-in relationship. So I will go according to the title which I was given so that the basic concept of marriage should be understood in order to understand the other aspects, what is happening, what we are taking from a Western civilization, that is live-in relationship, and we are blindly following that. So good morning to everyone.
So my today's topic is marriage vis-a-vis live-in relationship. And I want to say that I'm still a research scholar. I'm not a doctor. So I have just submitted my thesis. So I will be going around marriage and live-in relationships. So marriage is, since time immemorial, marriage is highly thought of and religion has played a role in regulating marriage. Marriage regulates the society. So since time immemorial, since ancient times, the marriage was given very high importance, and the various text writers have given religious law pertaining to marriage, especially among Hindus, as well as among Muslims, Christians, and Parsi. We see that the marriage has a religious aspect. So it is the Hindu law regulates the marriage with certain laws like Vedic law. It is the first law which was there, when we see the genesis of marriage. So during that period till now, we are practicing those ceremonies still in our present times. So marriage is a very important organ of the state, and there are two theories to it. First theory was that there was promiscuity being practiced in ancient times, like live-in relationship. People used to enter into relationships. But this theory was also negated by Westmark, that there was always marriage since times immemorial. Since human beings have come, they have entered into matrimonial relationship, because it is a very important organ of the state. And the Hindus, the Vedas have ordained this marriage. The Aryans have given very much importance to Hindu marriage, because there were Sanatan Dharma only was there before in Hindu civilization. The other religions came after that. So the Vedas have ordained about, given importance to marriage, because entering into sexual relationship without marriage ceremonies is equal to entering into relationships like animals. So in order not only to have a human race, which is of a very high quality and of a moral and a character, the Vedas have given prescribed procedure as per law to enter into marriage. So these procedure later came in Muslims, Christians, Parsis, Jews, and their religious importance is still there. So, and even among Sikhs, Jains, and other Hindu sects which practice customary law, also practice certain procedure to enter into marriage. So importance of marriage has never been denied, even till now. People prefer to enter into marriage. So there is no legal definition of marriage, but it is a union of a man and a woman as per law. Entering into marriage is as per law. You cannot just live with a man or a woman like that, because it gives social status. It is a social institution which is publicly accepted by society. And for procreation of children, certain parameters have been made to enter into marriage. And without that, the marriage is not valid. So we come to definition of marriage. Shastric definition, I have emphasized, because it is of ancient times, and it has very well been said that a union between a man and a woman which arises at time when ceremonies of marriage has been completed, that a boy and a girl only becomes husband and wife by ceremonies, because the going through ceremonies, a person gets the status of husband and wife. Otherwise, there is no status of husband and wife. The bridegroom having qualification to enter in, and the bride having qualification of entering into marriage and giving in marriage. So the bridegroom is having a qualification. In ancient times, certain parameters were made that the bridegroom should have these parameters, like good character, should practice Vedas, should be very honest, should be very hardworking. Same way qualification was for women to enter into marriage, including the age. That during that period, the
marriage age was of an adult, where the man and a woman could understand that they are entering into a prescribed mode of ceremonies and entering into marriage. And then the intention of husband, man, to accept the woman as a wife in front of marriage oblation, like fire. So, and then since then, the marriages were, they, since then, husband and wife could enter and practice the grihastha ashram, that is marriage. So the Shastric definition has been very practically and scientifically designed to maintain the society. Because the Aryan race was very important for them to have a large number of workforce for their war. And that's why they prescribed a particular mode for a pure blood and for having a very high quality race for future generations, for humanity to evolve with a very high quality character people. So they have ordained a very particular subscribed ways of marriage, entering into marriage. So during Vedic period, one ceremony after the other ceremony, they were practicing, these sacrifices were done. They were going and entering into one after the other sacrifices. And this is how the marriage was performed for days and night together. Not unlike today, where there is only few minutes marriage is performed. Similarly, we see sociological definition of marriage. Marriage may be defined either as the act, ceremony, or process by which the legal relationship of husband and wife is constituted, or as a physical, legal, and moral union between man and a woman is complete community of life for the establishment of society. So, jab ye society ke samne aayenge, ceremony process karenge, perform karenge, tab as per law and religious ceremony, both the husband and wife will get status. Otherwise, it is no marriage in eyes of law. Agar aise hi rehne lag jayenge, to ye shaadi nahi mani jayegi. Aur uski legal, jo legal cheeze hai, wo nahi milengi. Jo aurat hai, wo she will be not be like, she will be just like a wife, but not a legally wedded wife, jo usko status milta hai. To jab marriage ceremony hogi, husband accept karega ki ye meri biwi hai, to wo फिजिकल, लीगल एंड मॉरल यूनियन में आ जाएंगे और सोसाइटी उसे एक्सेप्ट करेगी और वो भी सोसाइटी को बता रहे हैं अपनी सेरेमनी से कि आज से हम हस्बैंड एंड वाइफ हैं. सो इट गिव्स अ सोशल स्टेटस टू पार्टीज टू मैरिज. सो जब हम हिंदूज की बात करते हैं, मुस्लिम्स की बात करते हैं, क्रिश्चियंस, पारसी, ये सारे ही रिलीजन्स में जब डीप वो देखते हैं, रिसर्च करते हैं, तो पता चलता है कि जो मैरिज है वो सारे रिलीजन्स में बहुत सेक्रेट पाया गया है. चाहे उनका नेचर बाद में उन्होंने कंसेंट करने लगे क्रिश्चियंस, मुस्लिम्स, पारसीज, तो ये अपने कॉन्ट्रैक्ट की तरह रहने लग गए. पर जो हिंदूज हैं वो आज भी इन नेम ऑफ गॉड को मैरिज को प्रैक्टिस कर रहे हैं. हम सिर्फ देख रहे हैं वेस्टर्न सिविलाइजेशन, हमें पता ही नहीं हम क्या कर रहे हैं एक्चुअली में. सो इस मैरिज कॉन्सेप्ट को समझना बहुत जरूरी है कि पहले तो वो वेदास में उन्होंने हाई क्वालिटी रेस के एम से वो बनाया कि मैरिज सोसाइटी को, गृहस्थ आश्रम जो है वो मेंटेन करती है सोसाइटी को. सो इन नेम ऑफ गॉड द रिलीजियस एस्पेक्ट इज दैट द इन फ्रंट ऑफ फायर और इन फ्रंट ऑफ गुरु ग्रंथ साहिब जी और इन फ्रंट ऑफ दिस एनी रिलीजियस एस्पेक्ट वेयर देयर सर्मनीज आर बींग परफॉर्म्ड एज पर देयर रिलीजियस नॉर्म्स. In name of God, marriage is performed for achieving dharma. A Hindu man has to achieve dharma, to do dharma in order to attain moksha. So this marriage is very much linked with Hindu philosophy of life. Now we are saying Hindu, before there was Sanatan dharma, and all those sects of Hindus are still Hindus. Sikh are regarded as Hindus under Hindu law. So all these sects, customary sects, are included when I'm talking about Hindus. So through marriage ceremonies, the person attains the shuddhi hoti hai, or then it is a samskar, then the status of husband and wife is given. And in order to attain moksha, Hindus practice marriage, because it is through marriage only dharma can be achieved. Without marriage, dharma cannot be achieved. So Hindus' main aim of life is to attain moksha.
टू गेट रिड ऑफ साइकिल ऑफ बर्थ्स एंड रीबर्थ्स. जब हम बार बार आना नहीं चाहेंगे धरती पे, मोक्षा की प्राप्ति करने के लिए हमें धर्मा प्रैक्टिस करना है. एंड धर्मा इज राइट, सही करना, हमेशा सही करेक्ट राइटियस कंडक्ट करना. ये डॉक्ट्राइन ऑफ पुरुषार्थ का प्रैक्टिस करते हैं हिंदूज, और आज भी कुछ हिंदूज कर रहे हैं. सो धर्मा इज वॉट इज कंट्रोलिंग एवरी थिंग इन सोसाइटी, एंड दैट धर्मा अ हिंदू मैन कैनॉट एंटर इन टू मैरिज अंटिल कैनॉट प्रैक्टिस धर्मा अंटिल ही हैज मैरिड. जब तक वो शादी नहीं करेगा वो धर्मा प्रैक्टिस नहीं कर सकता, बिकॉज धर्मा मस्ट बी प्रैक्टिस बाय मैन टूगेदर विथ हिज वाइफ. एंड इन ऑर्डर टू अटेन मोक्षा अर्थ एंड कामाज आर ऑल्सो देयर. सो धर्मा अर्थ कामा एंड मोक्षा आर डॉक्ट्राइन्स ऑफ पुरुषार्थास विच हैव बीन टाइम एंड अगेन बींग प्रैक्टिस एंड इट इज स्टिल बींग प्रैक्टिस इन सोसाइटी. सो धर्मा इज वॉट वन when one has to achieve control everything of artha kama in order to attain moksha. So jab banda satisfied hoga uski artha ki jo needs hain wo uski needs satisfied hoengi aur wo uski jo sexual desires hain wo bhi satisfied hi hoengi. Need hai, marriage ho rahi hai, dharma hai, to fir he will be obtain moksha. And how he is going to attain moksha? By controlling artha and kama, by doing his daily duties. Through marriage, a Hindu householder has to perform certain yagyas every day with his wife. If his wife has died, then he will be immediately marrying and bringing another wife in order to practice his dharma. So dharma is doing correct things. Five mahayagyas to be practiced by man together with his wife, like he has to enkindle the marriage fire which was lit during marriage. He enkindles that marriage fire every day with his wife. Usko jo agni hai shaadi ki, usko ignite karna hai every day, har roz apni wife ke saath. Uske baad he has to perform yagyas, recitation of yagyas, naam simran jisko kehte hain, usko mantra padhna hai. Fir unko environment को clean रखने के लिए यज्ञ करना है. And as such also the householder and his wife has to look after the environment, keeping the environment clean. Then he has to give to Brahmins the food to be given to creatures, and he has to look after his parents and parents-in-laws and the whole society in general. After taking care of his parents, parents-in-laws and the whole family, the Aryan kept his wife at the center stage, and wife was regarded as a very high, was given like a queen, because she used to cooperate and was very loyal, and the same man was very loyal and cooperate, because without her wife he could not perform these dharmas, like taking care of sick in society, taking care of old person, taking care of the old and animal who is not well, taking care of each and everything of society was on the grihastha ashram. This is how he could control the artha kama and attain dharma. Without attaining dharma, moksha was not there. And in order to fulfill, give the food to ancestors to practice sharad, all these things could be done by wife. Without wife, the householder, jiske householder had to bring wife, the householder could not do anything. So we come to, in order to attain moksha, which is the main aim of life, which is very much linked to Hindu philosophy of life as well as to their marriage. So this is a very highly scientifically designed marriage ever seen in the world. We see that Christian marriage has kept the marriage eternal. Hindus have also kept the marriage sacred still. Their marriage is indissoluble union. But now after certain laws, the marriage has become, can be dissolved. But the main focus of the ancient text writers was indissoluble union, entering marriage through proper prescribed mode and then without consideration. There was no consideration for marriage. So then we come to ashram dharma. This about marriage I will again talk about later in next slide. So we are talking about ashram dharma. So ashram dharma, in order to be for grihastha ashram to be ready, the ancient seers have talked about brahmacharya ashram, grihastha ashram, vanaprastha ashram, sannyasa. So these four
जो ये आश्रम है वो स्टेजेस ऑफ मैन की लाइफ है. सो पहले तो ब्रह्मचारी है द चाइल्ड. आफ्टर टेकिंग इनिशिएशन राइट्स द चाइल्ड वाज सपोज्ड टू गेट इनटू ब्रह्मचारी आश्रम. इन दैट ब्रह्मचारी आश्रम द चाइल्ड वाज टू प्रैक्टिस स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन बाय कंट्रोलिंग हिज अर्थ एंड कामा, नॉट एंटरिंग इनटू एनी मटेरियलिस्टिक थिंग्स, नॉट एंटरिंग इनटू सेक्सुअल एक्टिविटीज. सिर्फ सेलिबेसी वो प्रैक्टिस करता था. एंड विथ स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन द ब्रह्मचारी आश्रम वॉज प्रैक्टिस्ड. लाइक द ब्रह्मचारी वॉज गिवन अ टीचर एंड ही हैज टू टेक बिकम अ शिष्य ऑफ टीचर एंड टीचर वॉज रिगार्डेड एज अ गॉड एंड लाइक पेरेंट्स. सो ही हैड टू गेट अप बिफोर टीचर एंड डू ऑल दोज प्रिस्क्राइब थिंग्स विच टीचर हैज गाइडेड दैट पर्सन द चाइल्ड. सो द चाइल्ड हैड टू बी प्रैक्टिस अ स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन टू टू बिकम रेडी फॉर गृहस्थ आश्रम with self, without entering into relationships, without entering into artha and kama. The child was taught the strict discipline, correctness, high moral character. The child was dwelt in all aspects of practicing Vedas and understanding Vedas, and then in entering, because this was the education given to man. If man did not practice Veda, no father used to give their daughter for marriage. So the women also used to practice brahmachari ashram and used to read Vedas like men during Vedic period. It is only when after this Mughal period came in, the Vedas, the education of women was taken away from the women. So because of that, the development of women got impacted. Before the ladkiyan bhi utni develop hoti thi jitne men develop karte the. और तभी हम सोने की चिड़िया थे क्योंकि हम हमेशा ईमानदारी ऑनेस्टी प्रैक्टिस करते थे और हमारा ब्रह्मचारी आश्रम इतना स्ट्रिक्ट था कि हम हमेशा ही ईमानदारी से विदाउट एनी डूइंग आर एफिशिएंसी वाज वेरी हाई इन डूइंग आर वर्क. व्हाई? बिकॉज वी वर नॉट गिवन एनी टू डू अननेसेसरली. So the that's why the importance of teacher is like a god, because the since time immemorial, since Vedic period, we see that the strictness and high quality character was given very high importance during that time. So after completing brahmacharya, the person should maximum at the age of 36, the child could complete his Vedas and enter, then only he could enter into grihastha ashram. Otherwise he could not enter into grihastha ashram. So after entering into grihastha ashram, as I previously discussed the dharma, that about in that husband and wife used to practice all those yagyas, and in order to attain moksha they were like air. Manu said that the grihastha ashram is like air which regulates brahmachari ashram, vanprastha and sannyasa, because the everything revolved around the grihastha ashram. And still we see that we are still dependent upon grihastha ashram. We live, hum apne parents ke sath rehte hain, hum डिपेंडेंट हैं, हम उनके उनको उन्हीं के घरों में रहते हैं और फिर बाद में उन्हीं के घर से उन्हीं को ही निकाल देते हैं. तो ये जो गृहस्थ आश्रम है वो आज भी हमारे सोसाइटी में चल रहा है. सिर्फ लॉज बनने से गृहस्थ आश्रम मर्ज नहीं हुआ, बिकॉज द गवर्नमेंट हैज नॉट गिवन सोशल सिक्योरिटी मैकेनिज्म लाइक डेवलपिंग कंट्रीज इन अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जहाँ पे क्रिश्चियनिटी प्रैक्टिस करते हैं. वो क्रिश्चियन लॉर्ड जीसस कहते हैं कि जो हस्बैंड एंड वाइफ विल लिव सेपरेट, दे डोंट लिव टुगेदर, दे लिव सेपरेट. सो दे हैव मेड दैट सिस्टम टू लुक आफ्टर द पेरेंट्स, टू लुक आफ्टर एवरीथिंग. सो इन इंडिया द गृहस्थ आश्रम इज सो मच कनेक्टेड कि वो आज भी 21वीं सेंचुरी में वो गृहस्थ आश्रम से हम निकल ही नहीं पाए हैं. चाहे हमने लॉज बना दी है क्योंकि हमने गड़बड़ करनी शुरू कर दी है, डीमार्केट करना शुरू कर दिया है बिकॉज ऑफ सोशल चेंज, बट वी आर स्टिल इन गृहस्थ आश्रम इन स्पाइट ऑफ हैविंग लॉस. नाउ वी कम टू वनप्रस्थ आश्रम. इन दिस द पर्सन स्टार्ट्स प्रोसीडिंग हिमसेल्फ एंड स्टार्ट्स डूइंग मेडिटेशन एंड डज ऑल गुड फॉर अदर्स, डज सम चैरिटी, गोज टू जंगल एंड डू सम मेडिटेशन विद हिज वाइफ एंड स्टार्ट्स लीविंग दिस सोसाइटी. And in sannyasa, the person becomes aesthetic and he becomes, he's just waiting for his time to come and go and to attain salvation. He is just doing this prayers of God and doing meditation so as to go
for to attain moksha. So this doctrine of Parusartara and Ashram Dharma, there is so much to read about philosophy of Hindu law, which we cannot read. But this is the most important aspect which I have taken, that the Grihastha Ashram is still taking care of all brahmacharis, vanprashat and sannyasa. Now we see marriage as a sacrament. What is sacrament? We have already said that main aim of Hindu marriage is dharma, and then comes the progeny, these children for reproduction, and then sex rati and other places. So five panch mahayagyas which has to be practiced by a man together with his wife are these, that the person, these five panch mahayagyas are ahuta, parihuta, brahmahuta. That ahuta is not, and one is parisita. Ahuta is not offered in fire, is soft recitation. Again, I have come back what I was talking about dharma, because without wife, the husband could not do all these things, and society cannot become cannot prosper without wife, without marriage, the Grihastha Ashram. So ahuta is not offered in the fire, is soft recitation. The huta offered in fire is burnt offering, and the parihuta offered by scattering is bali offering to beings. The brahma huta offered in Brahmins is worship of Brahmins, and the parisita consumed is the quenching liberation to ancestors. So marriage as a sacrament has been given a very high status, and without religious ceremony, the marriage could not be performed. So the importance of woman has been given at a very high status in Vedas, and he is the center of the Aryan's life. And even during Manu period, when woman was very cruel, was given, had to face cruelties, even then Manu said that a man is poor without wife. Even having 100 and crores of rupees, if a man does not have wife, he is very poor. And in spite of having everybody in house, a man without wife is nothing. So he has talked about importance of wife even when the husband was cruel with wife. Even in later periods, in Kali Yuga, when women become husband slave, even then the importance of marriage was there. The woman was given even then very high status by text writers, because he was regarded as Lakshmi. It is through marriage that prosperity, success and happiness comes in man's life. That's why in Vedic, when we read Vedas, we see that the man sends the mediator to the girl's house. It is never girl's parents are going to man's house, which we are seeing now. So it was such importance that Bhagwan ne mujhe diya. It was never ki father ne mujhe diya. गर्ल के फादर ने मुझे एक ब्राइड दी, इट वाज कभी भी नहीं था, इट वाज भगवान ने मुझे दिए. सो दिस एस्पेक्ट लोगों ने खुद ही कस्टम्स को बना लिया, खुद ही चेंज कर लिया, जो वेदास में, एंशियंट टेक्स्ट राइटर्स में कहीं नहीं दिया हुआ. स्टिल सप्तापति इज एसेंशियल मैरिज सेरेमनी, कन्यादान इज नॉट एन एसेंशियल मैरिज सेरेमनी व्हिच डेरोगेट्स द स्टेटस ऑफ वुमन. सो दिस आर्यंस एंड इवन ड्यूरिंग महाभारता पीरियड वुमेन took husband more than a god. In Manu period, they said wife takes husband as a god, but in Mahabharata period, wife took husband more than a god. Even then, the text writers gave a very high status to women. Her importance was never derogated. जैसे आज के time में हम women को नीचा दिखाते हैं, women को derogate करते हैं, because की जो women की जो qualification और disqualifications जो उन्होंने बना रखी थी, वो इतनी अच्छे से practice करते थे कि सब में बहुत अच्छा high character, ईमानदारी थी, और उस ईमानदारी से वो बहुत अच्छे से वेदास को प्रैक्टिस करते थे, और उनके हर एक्शन में गुडनेस था. Goodness for society, goodness for home, goodness for children, goodness for everybody. So that basis of goodness was there, that dharma, which eventually made marriage a very important and a very high marriage in the world. And that's why we see that during our ancient period, hamare jo ancestors the, wo bahut zyada intelligent the, wo bahut zyada efficient the.
सो इट इज बिकॉज ऑफ दैट कि वो धर्मा प्रैक्टिस करते थे एंड ऑनेस्टी प्रैक्टिस करते थे. देन वी कम टू लिव इन रिलेशनशिप. सो बिफोर दैट वी कैन ऑल्सो अंडरस्टैंड दैट द हिंदू हिंदूज मैरी मैरिज वेन दे यूज टू मैरी दे यूज टू मैरी विदाउट कंसिडरेशन. डाउरी का प्रैक्टिस नहीं करते थे वो जो कंसिडरेशन लेते थे अगर वो पैसे से लेना देना करते थे तो वो एंशियंट सीट्स कहते थे ये पशु विवाह है क्योंकि पैसे लेने देना इज लाइक अ पशु विवाह. सो द एंशियंट सीट्स गेव रिस्पेक्ट टू वुमेन एंड दोज टाइम्स ड्यूरिंग वेदास सारी वुमेन को सेल करते थे मुस्लिम्स. तो जो वेदास थे जो हिंदूज थे सनातन धर्म वो अपनी औरत को बहुत लड़की को बहुत अच्छे से डेकोरेट करके ऑर्नामेंट्स देके उसकी इज्जत से उसको गिफ्ट देते थे. एंड द बेस्ट पार्ट इज दैट द ब्राइड एंड ब्राइड ग्रूम पेरेंट्स एंड ब्राइड हैड नेवर आस्क्ड अ सिंगल पेनी फ्रॉम ब्राइड्स फादर एंड हिज द ब्राइड्स ब्रदर. उन्होंने आज तक अपने ड्रीम में भी नहीं ये देखा है कि वो उनको कुछ मांगना है. उन्होंने यही कहा कि जो भगवान ने दी है जो मेरे घर को चलाएगी जो सम्राजनी रहेगी अर्धांगनी रहेगी जो सब कुछ उसके एनिमल्स को भी देखती है उसके घर को भी देखती है उसकी रिलीजियस उसका सोशल एवरी एस्पेक्ट ऑफ लाइफ वुमेन वॉज देयर विद मैन एंड दिस इज हाउ वुमेन वॉज वेरी हाईली डेवलप्ड एंड वॉज गिवन इक्वल स्टेटस. एंड विद पैसेज ऑफ टाइम द सोसाइटी चेंज्ड ड्यू टू एजुकेशन industrialization and this leaving about with passage of time the Hindus stopped practicing their religious practices. उन्होंने पंच महायज्ञ करना ही छोड़ दिया. उनको उनकी importance ही खत्म होने लग गई. टीचर को और पेरेंट को गॉड ही नहीं समझ रहे हैं. सो ये सारी चीजें तो छोड़ दी पर रहते वो वैसे ही हैं जैसे वो पहले रहते थे. आज भी वो अपने पेरेंट्स के साथ ही रह रहे हैं. वेस्टर्न सिविलाइजेशन की तरह वो अलग नहीं रहते. वो एकदम से अलग नहीं होते. 14 इयर्स में गवर्नमेंट हमें एजुकेशन नहीं देती और 18 इयर्स में हम बच्चे बाहर रहने नहीं चले जाते. आज भी हमारी शादी हमारे पेरेंट्स ही करते हैं जैसे वो पुराने जमाने में चलता था. चॉइस ऑफ पार्टनर वॉज देयर स्वयंवर होता था. वुमेन अपने आप अपना वर ढूंढती थी अंटिल मनु पीरियड ऑल्सो जब फादर को उसने इतना ऑब्लिगेट कर दिया कि 8 साल की लड़की की शादी कर दे बिना पूछे तो वो भी तब भी वो मनु यही कहते थे कि अगर लड़की शादी में लड़के के लिए फादर ने लड़की नहीं ढूंढ पाया तो लड़की अपने आप ही ढूंढ ले. तो तभी वो सोसाइटी इतनी ज्यादा मॉरली एथिकली साउंड थी कि वो लड़की अपने आप ही एक अच्छा वर ढूंढ लेती थी क्योंकि सब लोग अच्छे थे. कोई आज के टाइम पे टाइम पास नहीं करता जो अभी ये लोग कर रहे हैं विच आई विल डिस्कस इन लिव इन रिलेशनशिप. सो इस तरह सोसाइटी वॉज वेरी मच इन टू The correctness, because of that correctness, honesty, बहुत अच्छे से sacrament practice हो जाता था. और अगर कोई लड़का भी लड़की को छेड़ता था तो सोसाइटी उसकी शादी ही उससे कर देती थी. तो अगर इंटरकास्ट मैरिज भी होनी होती थी तो वो भी कर देती थी. उसको कभी भी ऑनर किलिंग से मारा नहीं जाता था. सो दिस तरीके से वो मैरिज को इतना इम्फोसिस और इम्पोर्टेंस देते थे और उसको इतने बखूबी वो कहते थे जब लड़की की डोली जा रही है देखना ही इज वेरी ऑस्पिशियस. So bride को देखना was very very auspicious during that period. So the dowry system which we see we have made it today by ourselves. हमने अपने आप ही custom बना ले कि हमारे custom में ऐसे हैं हमारे custom में ऐसे हैं. पर वेद में स्मृतिज में कहीं भी ये नहीं लिखा कि मोह मांगा जाता था वो पैसा दिया जाता था. वो कुछ भी नहीं लिखा हुआ. वो अपने आप ही फादर अपनी डॉटर को गिफ्ट करता था. So इस तरीके से वो लव मैरिज भी चलती थी स्वयंवर भी चलता था. और आज भी अगर आप देखें तो पेरेंट्स आपसे ही पूछते हैं कि मैं शादी तुम्हारी कर दूं. आपसे 70% से चॉइस भी लेते हैं. सो ऑल दोस थिंग्स आर स्टिल देयर. बट हमने क्या कर दिया हमने एक तरह का एक डर्टी प्रैक्टिस शुरू कर दिया लिव इन रिलेशनशिप. सो अब हमें ये समझ में आ गया कि मैरिज हिंदूज की क्या है उसका रिलीजियस एस्पेक्ट क्या है. वो सोसाइटी को मेंटेन करती है. अब हिंदू लॉ भी हिंदू मैरिज एक्ट 1955 आने से मैरिज को हम डिवोर्स भी ले सकते हैं. इनडिसॉल्युबल यूनियन खत्म हो गई है. पहले इटर्नल यूनियन थी. इट वॉज विदाउट कंसिडरेशन इन फ्रंट ऑफ गॉड इन प्रेजेंस ऑफ गॉड एंड फॉर टाइम्स टू कम एंड फॉर एंड अदर टाइम्स. सो द मैरिज वॉज इटर्नल एंड इट वॉज परफॉर्म्ड ओनली वंस. बट 1955 में सोशल चेंज आ गया.
लोगों ने इंडस्ट्रियलाइजेशन, इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस, इंडिविजुअलिज्म और सारी चीजें होने लग गई. लेजर फेयर आ गया, डॉक्ट्रिन ऑफ लेजर फेयर, एंड देन वी स्टॉप प्रैक्टिसिंग दोज वेदास का प्रैक्टिस करना बंद कर दिया. द स्पिरिचुअल एस्पेक्ट ऑफ आर प्रैक्टिसेस वी हैव स्टॉप्ड बिकॉज ऑफ दैट एंड बिकॉज ऑफ द ब्रिटिशर्स कमिंग इन टू इंडिया वी हैव स्टॉप्ड प्रैक्टिसिंग आर द एंशियंट प्रैक्टिस. सो वॉट हैपन दैट द लॉ बन गया कि अब इंडिविजुअलिज्म आ गया, आदमी औरत मिक्स हो गए हैं एंड दे वर्क टूगेदर. And then the system of marriage changed. That, but the past practices we see, people still see family, still see ki what is his father doing, what is father's war doing. पहले तो 10 पुश्तैन देखते थे, अब एक दो तो देखते ही हैं. So वो जो choice जो थी marriage की और वो सारी चीजें हमने उसको कम कर दिया है, पर अभी तक हमने उसको छोड़ा नहीं है और कहीं इसको बहुत अच्छे से practice भी कर रहे हैं, पर percentage is very low. So then after entering into this enactment of Hindu Marriage Act, which made marriage monogamy from, because Hindu ki do shadiyan bhi ho jati thi pehle, bigamy thi, this act got monogamy for Hindus and one man, one wife was previously in practice, but agar wo apna yagya karne ke liye uski wife agar mentally sound nahi hoti thi, to wo usko छोड़ता नहीं था, उसको रख लेता था और दूसरी वाइफ ले आता था. फॉर सर्टन फॉल्ट ग्राउंड्स वो दूसरी वाइफ ले आता था और फर्स्ट को भी रखता था और उस तरीके से वो पंच महायज्ञ प्रैक्टिस करता रहता था बिकॉज इट वॉज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर सोसाइटी टू मेंटेन बैलेंस. सो नाउ द हिंदू मैरिज एक्ट हैज मेड मैरिज अ डिसॉल्युबल यूनियन. नाउ इफ एनीबॉडी डज नॉट लाइक ईच अदर दे कैन टेक डिवोर्स. बट नाउ वॉट इज देयर द कॉन्ट्रैक्ट, इट गिव स्टेटस टू पार्टीज इन मैरिज. And the marriage due rights and duties are there, and the husband has to give maintenance. And where wife is working, even then husband has to give maintenance according to their salaries, and have to look after each other. So जो चीज थी पहले वो आज भी होनी चाहिए और कई लोग practice भी कर रहे हैं sacrament concept of marriage. So now we come to live-in relationships. That the now marriage has changed. It has reached because of social change to contract. The scientifically designed marriage has changed, has come to contract. And now we see live-in relationships. What is live-in relationship? Live-in relationship is that where man and woman live together as husband and wife without marriage. इसका मतलब ये है कि एक आदमी और एक औरत जिनकी जो हस्बैंड एंड वाइफ की तरह रहते हैं, बोथ आर अनमैरिड, हैव कैपेसिटी टू एंटर इनटू वैलिड मैरिज, शेयर इक्वली देयर सैलरीज, चिल्ड्रन, पेरेंट्स एक्सेट्रा, जो भी है वो रहते हैं. तो लिव इन रिलेशनशिप एक ऐसा है जहां पे एक अडल्ट मेल और फीमेल अडल्ट है, जो लड़का और लड़की वो रहते हैं, अडल्ट इकट्ठे रहते हैं और वो अनमैरिड है, उनकी शादी नहीं हुई है. अगर और वो उनके पास एक कैपेसिटी है एंटर इनटू मैरिज कि उनकी शादी नहीं हुई है और अनमैरिड है और सारी सोसाइटी के सामने वो अपने आप को हस्बैंड एंड वाइफ बताते हैं कि यस वी आर हस्बैंड एंड वाइफ, वी लिव इन रिलेशनशिप एंड दे हैव चिल्ड्रन, दे शेयर देयर हाउस इक्वली, देयर वाइफ इज डूइंग हाउस चोर्स और हस्बैंड इज डूइंग हाउस चोर्स, दे आर अर्निंग और वो अपने उसके माँ बाप को देखती है लड़की बिना शादी के, उसको हम लिव इन रिलेशनशिप कहेंगे लॉ में. इसका लॉ बना हुआ है यूके में, फ्रांस में, स्कॉटलैंड में, बाकी सारे कंट्रीज में इसी तरह की चीज किसी और नाम से प्रैक्टिस होती है. सो लिव इन रिलेशनशिप जो हम कर रहे हैं, जो स्टूडेंट्स करते हैं, जो रहते हैं अपने इधर आपस में सेक्सुअली एक्टिव है, वो लिव इन रिलेशनशिप नहीं है. जब आप अनमैरिड हो और आप सोसाइटी को कह रहे हो कि हाँ हम हस्बैंड वाइफ है, ये हमारे बच्चे हैं, हमारे जॉइंट बैंक अकाउंट है, ये हमने प्रॉपर्टी ली है, ये हम इसके माँ बाप को पता है, उसके माँ बाप को भी पता है, तो वो लिव इन रिलेशनशिप हो गया. और हमारी लॉ में लिव इन रिलेशनशिप के लिए कोई भी प्रोटेक्शन नहीं है. जब व्हेन वुमन इज लिविंग एज अ वाइफ हु इज लीगली प्रोटेक्टेड डज नॉट गेट अ प्रोटेक्शन. तो फिर किसको प्रोटेक्शन मिलती है इंडिया में
रिलेशनशिप इन द नेचर ऑफ मैरिज को, यही इंग्रेडिएंट्स इंडिया में रिलेशनशिप इन द नेचर ऑफ मैरिज है. रिलेशनशिप इन द नेचर ऑफ मैरिज में मैन एंड वुमेन लिव टुगेदर एज हस्बैंड एंड वाइफ. सो लिव इन रिलेशनशिप फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम कम्स अंडर द लॉ इन इंडिया. बट अगर अब एक लड़का लड़की आज मिले हैं और 4 दिन रहते हैं, 1 हफ्ता रहते हैं, 1 महीना रहते हैं, 5 महीने रहते हैं और किसी को नहीं बताते कि हम लिव इन में रह रहे हैं और हम दोनों हस्बैंड वाइफ हैं, उनको कोई प्रोटेक्शन लॉ की नहीं बनेगी. इट जस्ट अमाउंट टू एंजॉयमेंट. इट इज जस्ट अ सेक्सुअल एक्टिविटी फॉर देयर एंजॉयमेंट. वो घुसे हैं बिना पार्टनर के ढूंढे. पार्टनर ढूंढने का तरीका ही अलग है. ये सेक्सुअल एक्टिविटी में आ जाएगा. अगर एक मैरिड आदमी के साथ एक अनमैरिड लड़की रिलेशनशिप में आती है तो वो उसकी कॉन्क्यूबाइन या मिस्ट्रेस होगी, वो लिव इन रिलेशनशिप नहीं होगा. लोगों को लगता है कि एक मैरिड आदमी के साथ रह लिया या एक औरत ने एक सिंगल आदमी ने एक मैरिड औरत के साथ रह लिया तो वो लिव इन रिलेशनशिप होगा. नो, दिस इज नॉट लिव इन रिलेशनशिप. इन लिव इन एंड लॉन्ग टर्म लिव इन रिलेशनशिप इज प्रोटेक्टेड बाय लॉ. Which is this, even in France, you see this law, उसमें भी यही लिखा हुआ है कि ये सब होना चाहिए. अगर ये सब नहीं है तो इट इज नॉट अ लिव इन रिलेशनशिप, देन इट इज सेक्सुअल एक्टिविटी. वी सी दैट मोस्ट ऑफ द चिल्ड्रन बिलो द एज ऑफ 18 आर सेक्सुअली एक्टिव इन इंडिया. सो इंस्टेड ऑफ डूइंग देयर वर्क, इंस्टेड ऑफ डूइंग देयर स्टडीज, दे आर एंटरिंग इन टू दिस टाइप ऑफ एक्टिविटी बिकॉज ऑफ टेक्नोलॉजी. Education, they are impatient, they have become individualistic and unadjustable and do not want to take responsibility of marriage. ये सारे ingredients जो हैं, ये live in relationship में घुसते हैं. बॉम्बे में, दिल्ली में, बैंगलोर में, चंडीगढ़ में, हर जगह है ये. कहीं पर्दे के पीछे हो रहा है, कहीं पर्दे के सामने हो रहा है, कहीं तो ओपनली बोल देते हैं मेट्रोपॉलिटन में वी आर इन लिव इन रिलेशनशिप. तो ये जो लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हैं वो एक्चुअली लिव इन रिलेशनशिप पर से है कि सिर्फ एक ऐसे ही है, नाम से है, कि वो सच्ची में लिव इन रिलेशनशिप में आ गया और जो औरत है उसको प्रोटेक्शन कुछ मिलेगी पर वाइफ जैसी प्रोटेक्शन कभी नहीं मिलेगी. तो इस तरह के रिलेशनशिप में जब लोग पढ़ते हैं तो फिर उनकी जो रिलेशनशिप क्वालिटी होती है बड़ी लो होती है. एक तो इंडिया में लोग घुस जाते हैं बड़े इजिली, एक टेलीफोन घुमाया, आज मिले, कल सोने लग गए, 4-5 दिन के बाद छोड़ दिया. ये प्रैक्टिसेस देखी जा रही है इंडिया में, जिसके कारण जो यूथ है उसकी क्वालिटी कम होती जा रही है काम करने की. वो सेक्सुअल एक्टिविटी में इतना पड़ गया है, मोबाइल में पड़ गया है, एजुकेशन को छोड़ के, क्योंकि वो एजुकेटेड हो चुका है, उसको पता है कि मैं ये कर रहा हूं, तो वो ये सारी चीजों में पढ़कर अपना सारा फ्यूचर खराब कर रहा है. क्योंकि ना तो जो 9th से लेकर 12th क्लास तक के बच्चे हैं और ना ही और जो कॉलेज में भी पढ़ रहे हैं, वो असल में तो लिव इन रिलेशनशिप में रह ही नहीं रहे. क्योंकि इंदिरा शर्मा वर्सेस वीके शर्मा केस में कोर्ट ने बड़ी एक्सप्लिसिटली लिव इन रिलेशनशिप को डिफाइन कर दिया, सॉरी रिलेशनशिप इन नेचर ऑफ मैरिज को डिफाइन कर दिया, जिसमें लिव इन रिलेशनशिप तब आएगा जब वो बहुत महीनों सालों तक रहेंगे, उनके बच्चे होंगे, वो शेयर करेंगे हाउस होल्ड. अगर शॉर्ट ड्यूरेशन में लिव इन रिलेशनशिप है तो उनके बच्चे हुए हैं, तो ये सारी चीजें हैं तो वो लिव इन रिलेशनशिप माना जाएगा. अदरवाइज जो ये बच्चे 9th क्लास 8th क्लास 5th क्लास से लेकर जो बच्चे पढ़े हुए हैं बैचलर्स मास्टर्स में, ऐसे ही घूमी जा रहे हैं, ऐसे ही होटल में सो रहे हैं, फॉर टाइम पास दे आर डूइंग सेक्सुअल एक्टिविटी सिर्फ इंजॉय करने के लिए, ये सारी चीजें ना तो लिव इन रिलेशनशिप में आ रही है, ना तो ये मैरिज में आ रही है, ना ये वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है, ये इंडियन कॉन्सेप्ट है. वेस्टर्न में ये लोग नहीं प्रैक्टिस कर रहे. हम कह रहे हमने वेस्टर्न को किया, हमारे में तो वेद था, हमने शादी को इतना इंपॉर्टेंस दिया था कि हम कह देते थे खुद ही वर चुन लो. हमने तो कभी नहीं कहा कि रिलेशनशिप में पड़ जाओ. हमने कहा कि वर भी आप खुद ही चुन लो, लड़का खुद चुन ले, किसी भी कास्ट का चुन ले, लड़की भी चुन ले खुद. जब नहीं चुना जाता तो पेरेंट्स ढूंढ देते हैं, तो पेरेंट्स भी पूछ कर ही चुनते हैं. तो फिर ये जो हमने बीच वाली लाइन बना ली है सेक्सुअल एक्टिविटी की, वो हमने अपने आप ही बना ली, वो इंडिया में ही हो रही है. यूएसए, यूके और बाकी लॉज में वहां पे बहुत स्ट्रिक्ट लॉज हैं जिसमें प्रैक्टिस हो रही है. तो इंडिया ने भी रिलेशनशिप इन द नेचर ऑफ मैरिज प्रोटेक्शन ऑफ वुमेन फ्रॉम डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट 2005 में इसको बहुत अच्छे से डिफाइन कर दिया. क्योंकि 2003 से इंटरनेट आ गया और मोबाइल आ गया, जिसके कारण बच्चों के हाथ में इंटरनेट मोबाइल के कारण वो
इजीली कनेक्ट होने लग गए. जब इजीली कनेक्ट होने लग गए तो लड़कों ने और लड़कियों ने अपनी नीड्स को सेटिस्फाई करने के लिए, चाहे वो आपके पैसे की नीड हो, चाहे आपका टाइम पास करने का नीड हो, चाहे इकोनॉमिक इकोनॉमिक पैसे के लिए, इकोनॉमिक पढ़ाई के लिए, कई लड़कियों को रिलेशनशिप में आ जाती हैं. तो ये सारी चीजों के कारण, इंजॉयमेंट के लिए, ये सारी चीजों के कारण हमने फटाफट कनेक्ट करके फटाफट रिलेशनशिप बनाने लग गए, जो गलत है. हमने ये काम किया है जबकि वहां पे वो कह रहे हैं कि हाँ हम 6 महीने मिलेंगे, 6 महीने बातचीत करेंगे, कंपैटिबिलिटी देखेंगे, छुएंगे भी नहीं, सिर्फ एक दूसरे को समझेंगे, उसके बाद अगर पसंद आएगा तो हम आगे लिव इन रिलेशनशिप में रहेंगे, वरना हम उसको छोड़ देंगे. और वो बहुत पोलाइटली एक दूसरे को छोड़ते हैं, वो ऐसे नहीं करते जो इंडिया में करते हैं. देखने में आता है, लोग रोते हैं, बताते हैं कि लड़के ने मोबाइल का चिप डिलीट करके लड़की को यूज करके छोड़ दिया, लड़की ने लड़के के काफी पैसे खर्च करा के उसे इमोशनली इम्पैक्ट करके छोड़ दिया. ये सारी चीजें हमारे में आ रही है, उनमें नहीं है. वो सीधा उनका डेटिंग कॉन्सेप्ट है जो बचपन से ही उन्हें सिखाया जाता है, वो उनके कल्चर में है, वो उसको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करते हैं, वो किसी के साथ चीटिंग नहीं करते. अगर उनको कोई पसंद आता है तो वो बोल देते हैं, वो नो कर देते हैं तो वो कोई और ढूंढ लेते हैं, वो बीच की चीज नहीं रखते. यहाँ पे इम्प्लाइडली चल रहा है सब कुछ. मैं देखती हूँ कि हर चीज लोग इम्प्लाइडली प्रैक्टिस कर रहे हैं. देन वी कम टू दैट कि ये सारी चीजों के कारण, टेक्नोलॉजी जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है उसके कारण, ये लोग लिव इन रिलेशनशिप और सेक्सुअल एक्टिविटी में फंस गए हैं. एजुकेशन है, इम्पेशेंट है कि हमने शादी नहीं करनी, हम शादी नहीं करेंगे क्योंकि पता नहीं चलेगी कि नहीं, फिर डिवोर्स लेना पड़ेगा. तो इम्पेशेंस जो उन्होंने डेवलप की, क्योंकि ब्रह्मचारी आश्रम स्ट्रिक्ट नहीं था तो पेशेंट डेवलप हुए नहीं. ब्रह्मचारी आश्रम स्ट्रिक्ट होता तो वो सबका भला सीखते, इंडिविजुअलिज्म ना सीखते और एडजस्टमेंट सीखते और रिस्पॉन्सिबिलिटी सीखते. तो फिर वो अगर अपने आप ही वर्ड ढूंढते तो वो शादी कर लेती. तो अब लिव इन रिलेशनशिप में वो फंस गए हैं, वो लिव इन रिलेशनशिप पर से प्रैक्टिस करते हैं, असल में लिव इन रिलेशनशिप नहीं प्रैक्टिस करते, जो इंडिया में हम उसको रिलेशनशिप इन दी नेचर ऑफ मैरिज कहते हैं. तो हम इससे देखते हैं कि ये चीज हमारी, हमारे लिव इन रिलेशनशिप में भी अगर हम पड़ गए हैं, अगर लड़का लड़की दो रहने लग गए हैं 25-26 एज में, तो क्या होगा, वो अगर वो उस शादी में भी कर लेते हैं, अपनी शादी भी कर लेते हैं, तो उनकी शादी की क्वालिटी बड़ी लो होगी. एंड देयर विल बी नो एडजस्टमेंट इन मैरिज. जो वो शादी में रहेंगे उसमें वो एडजस्टमेंट लैक करेंगे. अगर वो दूसरे पार्टनर से भी शादी करेंगे तो भी उनकी जो एडजस्टमेंट होगी वो प्रॉपर नहीं हो पाएगी, क्योंकि हम जितना कम हम फोन पे बात करेंगे, हमारी शादी की क्वालिटी और रिलेशनशिप की क्वालिटी उतनी ज्यादा अच्छी मानी जाती है. और ये जो जो ये शादी करके जो ये वुमेन है उसका स्टेटस गिर गया है, शी इज बीइंग ट्रीटेड एज अ चैटल ओनली. आज हमने छेड़ लिया एक को, कल दूसरे को छेड़ लिया, चौथे को छेड़ लिया और उसको एंटर हो गया. और कुछ वुमेन मिसयूज कर रही है मैन को. सो यहाँ पे दोनों ही चले हुए हैं गलत. तो जब हम वुमेन जब दूसरी शादी में जाएगी या पहली शादी में जाएगी या रिलेशनशिप के बाद पहली शादी में जाएगी या मैन जाएगा, वो आपस में कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे प्रॉपरली, तभी अमेरिका में और यूएसए में लोग लिव इन रिलेशनशिप में ही रह जाते हैं, क्योंकि वो डरते हैं. एक मैरिज है वो एक ज्यादा कमिटेड रिलेशनशिप है, वो आपको ज्यादा वो देगी, अबंडेंस ऑफ प्रॉफिट्स देगी, जो लिव इन रिलेशनशिप नहीं देगा. इट इज मैरिज इज इमोशनली, साइकोलॉजिकली, स्पिरिचुअली दे आर कनेक्टेड वेरी प्रिसाइसली. जो रिलीजियस लोग होते हैं उनकी शादी कम टूटती है, दिस इज वॉट दे से, बट इट इज स्पिरिचुअल लोग. सो दे गो टू गुरुद्वारा, दे गो टू टेम्पल, दे गो टू चर्च, दे चांसेस ऑफ गेटिंग इन टू लिव इन रिलेशनशिप एंड दिस लिविंग लिव इन रिलेशनशिप इज वेरी लेस, दे एंटर इन टू अ वेरी स्ट्रांग मैरिज. दिस इज आई एम जस्ट गिविंग एग्जाम्पल. सो दे आर सो मेनी थिंग्स टू understand, but in short period of time we can just understand this only, that live-in relationship for students, especially college student ke liye hai ye, ki jo live-in relationship hai, jo one night stand chala hai ki ek raat ko so jao aur agli bari jisko jante bhi nahi hai usse sexual relationship mein enter kar lo, kyunki aapko bachpan se hi aadat ho gayi hai usme enter karne ki, usko chhodna padega aapko. उस वन नाइट स्टैंड प्रैक्टिस कर रहे हैं, सेक्सुअली एक्टिव है, किसी भी लड़की के साथ शुरू हो जाते हैं और उसको पकड़ लेते हैं, और बहुत कम लड़कियां होंगी 10 में से 7, तो वो 10 को ही हरास करना शुरू कर देते हैं. सेक्सुअल हरासमेंट एट वर्क प्लेस शुरू कर देते हैं बिकॉज दे आर इन टू दिस. इवन वुमेन इज इन टू दिस, सो दे गेट ट्रैप्ड इन टू दिस. सो वी डोंट हैव टू गेट ट्रैप्ड
we have to search a partner for ourselves. And searching partner does not mean you have to enter into sexual relationship, live in relationship per se. Live in relationship per se है कि 10 दिन रह लिया, महीना रह लिया, एक साल रह लिया. This is very short period of time. आपको 10 साल एक आदमी औरत रहते हैं शादी में तो भी कुछ बातें पता नहीं चलती, वो भी 10 साल बाद ही पता चलती हैं. तो जब ईमानदारी है, एडजस्टमेंट है, अंडरस्टैंडिंग है, आप अपने पेरेंट्स से शेयर कर रहे हो, तो ये सारी चीजें में हम फंसेंगे नहीं. अब क्या हो रहा है कि हम वेस्टर्न को कॉपी कर रहे हैं पर हमें पता ही नहीं हम क्या कॉपी कर रहे हैं, क्योंकि हमने प्रोनोग्राफी देख ली है, हमने ये इंटरनेट काफी यूज कर लिया, हम इंटरनेट एडिक्ट हो चुके हैं, मोबाइल एडिक्ट हो चुके हैं, हम रियल वर्ल्ड से दूर हो चुके हैं और वर्चुअल वर्ल्ड में चले गए हैं. जब हम वर्चुअल वर्ल्ड में चले गए हमें पता ही नहीं वो दूसरा पर्सन क्या है और हमारे अंदर उससे अटैचमेंट हो गई है. So, ye, all these things have caused live-in relationship and this has become business of women also to earn money. So, men, jo women hai, wo bhi iska fayda utha rahi hai is live-in relationship ka. Wo pehle live-in relationship mein ghus jati hai, phir rape ka case dal deti hai. To, ye sari cheeze jo ho jati hai, is cheeze se aapko bachna hai, aapko ek life partner dhoondna hai, na ki enjoyment karna hai. So for searching a life partner, I will conclude that you need to understand that marriage is better than live-in relationship and do not enter into sexual activity or do not do time pass. This is for students till masters who are into it. आपको masters में भी कोई लड़की मिल गई बहुत अच्छी बात है, आप शादी कर लीजिए, आप उसको understand कर लीजिए. पर उससे ज्यादा आप घुसेंगे तो जो आपकी शादी है उसकी भी क्वालिटी लो हो जाएगी, और अगर आप किसी और से शादी करेंगे उसकी भी क्वालिटी लो हो जाएगी और फिर वो बात ही नहीं रहेगी. अब हमारी शादियों में इतनी लो क्वालिटी है उसके बहुत रीजंस हैं, पर अभी हम सिर्फ इसी पे एस्पेक्ट पे करेंगे कॉन्सेंट्रेट. सो वॉट शुड बी डन, ये जो स्कूल के बच्चे हैं 9th क्लास से लेके एम ए तक और कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं, उनको ट्रुथ बिहेवियर और राइट बिहेवियर प्रैक्टिस करना है. जब हम ट्रुथ और राइट बिहेवियर प्रैक्टिस करेंगे तो अगर हमें कोई जना पसंद भी आ जाएगा हम उसे ईमानदारी से बोल देंगे और उसका मिसयूज नहीं करेंगे. और अपने इस समय में हमें कॉन्स्टेंटली लर्न करना है. हमारी उम्र नहीं है पार्टनर ढूंढने की, या हम तो डिवेल्प ही नहीं हुए. चाइल्ड मैरिज तो बैन है क्योंकि बायोलॉजिकली डिवेल्प ही नहीं होते, तो चाइल्ड मैरिज बैन की हुई है 2006 एक्ट ने और आप सेक्सुअल एक्टिविटी में घुस गए हो. जब आप बायोलॉजिकली डिवेल्प ही नहीं हुए, आप फिजिकली वो ही नहीं हो ना, मेंटली केपेबल हो एंटर करने के लिए शादी के या लिव इन रिलेशनशिप के, आप घुसे पड़े हो, आपको नहीं जाना उसके अंदर. आपको इसके बजाय कॉन्स्टेंटली लर्न करना है और अपने आप को डेवलप करना है. यू हैव टू लर्न, पेरेंट्स शुड प्रैक्टिस दिस कि बच्चों को बिजी रखें और बच्चे खुद भी, अब 9th क्लास का बच्चे को पता है कि मैं क्या कर रहा हूँ, वो कॉन्स्टेंटली लर्न करे चीजों को, अपनी पढ़ाई करे, अपना गोल सेट करे, मेकिंग गोल एंड ट्राइंग टू अचीव देम, अपना गोल बनाए, उसने क्या करना है आगे, प्लस वन प्लस टू में कौन सी पढ़ाई करनी है, उसका क्या एम है, उसको स्पोर्ट्स में जाना है कि नहीं, 5th-4th क्लास से पूछो बच्चों को, उसको डालेंगे पेरेंट्स, उससे इतनी सारी चीजें हैं करने को. सो द स्टूडेंट नीड्स टू डेवलप देमसेल्व्स. Developing your career is more important. Partners तो मिल ही जाएंगे आपको. जब आप कोई भी फादर अपनी लड़की को नहीं देता जो काम नहीं करता, जो developed नहीं है, तो वो boys specially should work on their career. They have that chemical of going attracted towards women, so they can control that by going into sport. आप स्पोर्ट प्रैक्टिस कर सकते हो, आप हॉबी प्रैक्टिस कर सकते हो, आप ऑनलाइन योगा कर सकते हो, ऑनलाइन डांसिंग कर सकते हो, स्पोर्ट ज्वाइन कर सकते हो, साइंस कर सकते हो, मैथ्स कर सकते हो, इंग्लिश सीख सकते हो, इतनी सारी चीजें हैं करने को. आप ब्रह्मचारी आश्रम है, वो आज भी ब्रह्मचारी आश्रम है, वो हमने छोड़ दिया मानना, आज भी वो जिंदा है, लोगों ने प्रैक्टिस करना छोड़ दिया है. बिकॉज हमारा जो सोशल स्ट्रक्चर है वो बिल्कुल डिफरेंट है क्रिश्चियंस से, और सोशल स्ट्रक्चर इंडियंस का बिल्कुल डिफरेंट है अमेरिका से और बाकी डेवलप्ड कंट्री से. वी आर स्टिल डेवलपिंग, वी आर स्टिल डिपेंडेंट, वी आर वेरी हाईली डिपेंडेंट ऑन ईच अदर. हम कह देते हैं मैं पैसे कमा रहा हूँ, बहुत हो गए, जो घर में बैठी है वो भी काम कर रही है, इज इक्वल टू मनी. बाहर वो कहते हैं मॉनेटरी अर्निंग इज इक्वल टू नॉन मॉनेटरी अर्निंग. इस दोनों इंस्टीट्यूशन, एक ऐसा मैरिज एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है, या लिव इन रिलेशनशिप भी अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको शादी की तरह प्रैक्टिस करना पड़ेगा, वरना वो है ही नहीं. तो इस इन सब तक पहुंचने के लिए आपको बहुत ज्यादा डिसिप्लिन होना पड़ेगा क्योंकि बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है. तो इसीलिए स्टूडेंट्स को एंटरटेनमेंट एवेन्यूज में जाना चाहिए, ना कि सेक्सुअल एक्टिविटीज में जाना चाहिए.
और पार्क्स में जाना चाहिए एक्सरसाइज करने के लिए, ऑनलाइन योगा, जो भी आपको म्यूजिक पसंद है, जो पेंटिंग है, कुछ भी करने करना चाहिए बजाय इन चीजों में पढ़ने के। इन चीजों में कुछ नहीं है, दिस इज नॉट लिविंग, दिस इज नॉट दिस मैरिज। तो अब क्रशेस तो होंगे, वो नॉर्मल है, सो वन नीड्स टू कंट्रोल देम सेल्फ एंड दिस इज नॉट टाइम टू मेक रिलेशनशिप। एंड आई वॉन्ट टू से बिकम अ प्रोडक्टिव ह्यूमन बींग। इफ यू हैव टाइम डू योर डेली चोर्स, हाउस होल्ड चोर्स, लर्न टू टेक रिस्पॉन्सिबिलिटीज। अगर आप इतना ही बोर हो रहे हैं तो आप घर के कुछ काम शुरू कर दीजिए, कुछ ऐसी चीजें कर दीजिए जिससे आपकी एफिशिएंसी बढ़ती रहे, क्योंकि अगर हम घर का काम कर रहे हैं हम अनप्रोडक्टिव नहीं है, हम बहुत प्रोडक्टिव और एफिशिएंट ह्यूमन बींग है। तो जब आप घर के काम करोगे तो आपको रिस्पॉन्सिबिलिटीज आएंगी, आप अपनी अलमारी साफ कर लो, अपना कमरा क्लीन कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें करनी है आपको, कम्युनिटी सर्विस करनी है। बराक ओबामा के बच्चे 6 ईयर्स के थे जब वो व्हाइट हाउस में रहते थे, वो अपनी बेडिंग खुद बनाते थे। हमें इस तरफ जाना है, अपनी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज, अपनी हैबिट्स को बहुत अच्छे से अपने आप को नराशना है कि हम एक अच्छे अडल्ट ह्यूमन बींग बने, हमारे एक अच्छा कैरेक्टर हो जिससे हमारा देश प्रॉस्पर करेगा। क्योंकि हमारी जो आर्यन रेस है वो सिर्फ अपने घर के लिए नहीं बना रही है, वो जो चिल्ड्रेन हैं वो घर के नहीं है, वो पूरी कम्युनिटी के हैं, वो पूरे देश के हैं। वो देश को आगे बढ़ाएंगे, कैसे बढ़ाएंगे आगे, जब वो एफिशिएंट होंगे। एफिशिएंट आप कब होंगे, जब आपका ध्यान बट जाएगा इस मोबाइल फोन से। मोबाइल फोन शुड बी मिनिममली यूज एज इट किल्स वंस एफिशिएंसी क्रिएटिविटी एंड इट टेक्स अस अवे फ्रॉम रियलिटी एंड मेक्स अस साइकोलॉजिकली सिक। आपने अपना टाइम रखना है मोबाइल फोन यूज करने का, आपको प्रायोरिटाइज करनी है अपनी लाइफ। उसको प्रायोरिटाइज में सबसे पहले तो आपकी पढ़ाई आएगी, आपको क्या करना है, कितना पढ़ना है, आपका पेपर कब है, ये सारी चीजें आपको देखनी है। आपका एग्जाम कब है, आपको उसकी तैयारी कैसे करनी है, आपने फर्स्ट आना है, आपको सबको फर्स्ट आना है। वो बात की बात है कि सरकमस्टांसेस है, वो कब फर्स्ट सेकेंड थर्ड आ गई, पर आप सबको फर्स्ट आना है। मोबाइल फोन से कोई फर्स्ट नहीं आया है, मोबाइल फोन हमारी सब कुछ छीन चुका है। आपको वो चीज वापिस लानी है। आप एक दलदल में फंस जाओगे अगर आप रिलेशनशिप मोबाइल फोन पे बनाते रहोगे, क्योंकि जब आप मोबाइल फोन पे रिलेशनशिप बनाओगे उसमें कुछ भी नहीं होगा, आप दूसरे बंदे को तो देख ही नहीं रहे हो, आप उससे क्या बात करोगे, कितनी बातें कर लोगे, क्या क्या चला हुआ है मोबाइल फोन में। सो ये सारी चीजों को आपने बिल्कुल बंद कर देना है और अपनी एफिशिएंसी और क्रिएटिविटी को बढ़ाना है, क्योंकि जैसे मोबाइल फोन छोड़ देंगे तो हम क्रिएटिव होने लग जाएंगे। और जो जो हम साइकोलॉजिकली सिक होते जाएंगे, ज्यादा ज्यादा फेसबुक देखेंगे, ज्यादा ज्यादा लड़के लड़कियां एक दूसरे से बात करेंगे, ज्यादा ज्यादा गलत चीजों में फंसेंगे, तो हम साइकोलॉजिकली सिक हो जाएंगे। और हमें पता भी नहीं है कि पेरेंट्स को भी नहीं पता कि उनके बच्चे कितने साइकोलॉजिकली सिक हैं। दे हैव स्क्रीन डिपेंडेंसी सिंड्रोम। इफ यू आर 3 घंटे से ज्यादा स्क्रीन के सामने बैठे हो तो आपको स्क्रीन डिपेंडेंसी सिंड्रोम है, आपको बीमारी है ये, आपको साइकेट्रिस्ट के पास जाके उसे डी एडिक्ट करना है। आप प्रोनोग्राफी देख रहे हो, आपकी एज नहीं है, आप डिप्रेशन में जा रहे हो, इसीलिए आप प्रोनोग्राफी बार बार देख रहे हो। ये सारी चीजें नहीं करनी है आपने। ये मोबाइल गेम्स, इंटरनेट गेमिंग, ये सारी चीजें आपके ब्रेन के न्यूरॉन्स को लूज कर देती हैं और आपका कंट्रोल चला जाता है। और फिर आप जब ऑफिस में जाते हैं तो लड़कियां छेड़ने लग जाते हैं। ये सारी चीजें इंटरकनेक्टेड हैं। हमें आपको मोबाइल फोन खेलना है, हफ्ते में एक दिन खेलना है, इट इज नॉट योर लाइफ। You have started making relationships, time pass, your life. This is totally wrong for your future. आप अपना future खराब कर रहे हैं चीजों में। तो आपको अपने आप से अपना एक टाइम टेबल बना के 7 habits of highly effective people you should read, 7 habits of highly effective teens you should read. Even आप 25 years के हो गए तो भी आप ये किताब पढ़ो। आप ये जो स्टूडेंट्स है, यू यू विल लर्न व्हाट इज प्रायोरिटाइज योर थिंग्स। वही हिंदू कल्चर में जो लिखा हुआ है वही टाइम टेबल बना रखा है यूएसए ने, स्टीवन कोवी की बुक है, स्टैनफोर्ड के प्रोफेसर ने लिखी है। तो ये सारी चीजें हमें करनी है। हमें रिलेशनशिप में पढ़ के अपने आप को इमोशनली खराब नहीं करना, फिजिकली साइकोलॉजिकली खराब नहीं करना, क्योंकि इट विल हर्ट यू। हम कपड़े बदलेंगे तो हमें कुछ हर्ट नहीं होगा, पर अगर हम रिलेशनशिप्स में पढ़ते जाएंगे, चाहे लिव इन रिलेशनशिप में पढ़ेंगे, तो ये हमें काफी हर्ट करेगा और हमारे फ्यूचर को खराब कर देगा, जिसके कारण हमारा फ्यूचर इम्पैक्टेड हो जाएगा और दिस विल इम्पैक्ट आर नेशन। सो
to instead search partners for marriage by correct ways like knowing each other's compatibility. आप उनको physically मिलो. अगर आपको आपको नहीं पसंद आ रहा अपने parents का ढूंढा हुआ लड़का या लड़की, आपको कोई पसंद आ रहा है तो आप उसको date करो. आप उसे physically मिलकर सिर्फ बातचीत करके, उससे ज्यादा नहीं बातचीत करके बंदे के एक्शन समझ कर अगर आपको पसंद आ रहा तो अपने पेरेंट्स को बोलो, बजाय अपने आप ही रिलेशनशिप्स में करके लड़कियों को खराब करके. लड़कियां खुद खराब हो रही हैं, उन्होंने अपने आप के लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर दिया शेयर ना करने के कारण. वो सोचती हैं कि लड़का उनसे शादी कर लेगा. लड़का कुछ शादी नहीं करेगा जब तक अपने माँ बाप से इंट्रोड्यूस ही नहीं करा रहा, वो शादी क्या करेगा. आप किसी बंदे से 4 दिन बात करे, 5 दिन बात करो, फिर घूमने जा रहे हो, गलत. आप उसको समझो, उसको मिलो, उसकी बातचीत समझो. नेट पे लिखा हुआ है व्हाट क्वेश्चंस आर टू बी आस्क्ड इन अ डेट, वो भी लिखा हुआ है. अंग्रेजों ने वो भी बना रखे हैं. वो ऐसे घुसते ही नहीं रिलेशनशिप में. लिव इन रिलेशनशिप तो बहुत दूर है, ठीक है. सो ऑल दीज थिंग्स स्टूडेंट्स शुड, दिस इज फॉर स्टूडेंट्स, आई हैव मेड स्पेशली फॉर देयर फ्यूचर, बिकॉज दे आर फ्यूचर ऑफ नेशन, एंड बिकॉज प्रॉस्पेरिटी एंड सक्सेस ऑफ नेशन इन्हीं पे तो डिपेंड है. हाफ ऑफ द इंडियन पॉपुलेशन इज बिलो 25 ईयर्स एज, एंड दिस इज वॉट दे हैव टू लर्न, कि उनको अपनी एफिशिएंसी. अब लॉकडाउन है, घर में बैठे हैं, इंग्लिश लर्न करो, बुक्स पढ़ो, अच्छी बुक्स पढ़ो, सेल्फ हेल्प बुक्स पढ़ो, घर में बैठे अपनी पढ़ाई करो, पहले अपने टीचर से समझो, ये सारी चीजें करो. ये ऑनलाइन डेटिंग, इंटरनेट, रिलेशनशिप ऑन फोन्स बिल्कुल प्रैक्टिस मत करो. इट इज नॉट गुड फॉर यू. यू आर नॉट इन लिव इन रिलेशनशिप, यू आर ओनली इन सेक्सुअल रिलेशनशिप. इसके कोई प्रोटेक्शन लॉ की नहीं है जब तक आप मैत्री करार नहीं करोगे. 1970 में गुजरात में एक मैत्री करार था, उसमें वो एग्रीमेंट किया था एक लड़के ने एक लड़की से, मुस्लिम लड़के ने हिंदू लड़की से. उसमें वो उसने ये कहा था कि ये हम दोनों हस्बैंड वाइफ की तरह रहेंगे, मैं तेको मेंटेन करूंगा, हमारे जो बच्चे होंगे वो मेरे बच्चे माने जाएंगे. ये उसने अपने माँ बाप को और अपने लड़की के माँ बाप को कहा, वो माने नहीं, तो वो दोनों अलग रहने लग गए. अब वो 18 साल के जब हो जाएंगे, जब लीगल एज मैरिज हो जाएगी उनकी स्पेशल मैरिज एक्ट में, वो शादी कर लेंगे. सो इस तरह से चला हुआ है. उन्होंने मैत्री करार किया क्योंकि लीगल एज ऑफ मैरिज एंड स्पेशल मैरिज एक्ट इज 21 ईयर्स. सो तो जब तक वो 21 साल के नहीं होंगे वो नहीं शादी कर सकते, तो मैत्री करार में रह रहे हैं. तो ये सारी चीजें एक्सेप्शनल है कि हमारी सोसाइटी में कि वो शादी करेंगे लड़का लड़की. और अगर आप ये सब चीजें कर रहे हो तो अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो. आपको ज्यादा क्रश है तो बात कर लो, उससे ज्यादा है इंटर करने का मतलब है अपने आप को डिस्ट्रॉय करना. आप दूसरे बंदे को तो डिस्ट्रॉय कर ही रहे हो, अपने आप को भी कर रहे हो और पूरे देश को इम्पैक्ट कर रहे हो. सो एंटरिंग इन टू रिलेशनशिप इन द नेचर ऑफ मैरिज हैज डिफरेंट कॉन्सिक्वेंसेस. And entering into marriage is the best. आप properly way में marriage करो. आप जिससे शादी करना चाहते हो उससे शादी करो, but enter into marriage, not in time pass relationships. So I guess all have understood the concept of marriage and live in relationship. Yes, thank you, ma'am. It was really a very intellectual, and the way you have explained the concept of marriage versus living relationships, it really shows that you have done a lot of research work. It really shows the with the diligence you have done your PhD work. Ma'am, really you have explained in a very nice manner and in a very simple language you have made the students understood, like they should not live in such kind of, they should not indulge in such kind of practices and relationships. And a very important lesson our participants have learned from the session, that as you shared that in ancient times if dowry was given, it was considered as pashu vivah. I think it is an important message for not receiving dowry as well as not giving dowry to all the participants. So it was really a wonderful session. We have some queries by participants. There is a question from Professor Rajesh. His question is, what do you suggest regarding the way the movies and media depicts living relationships on youth? Is there any legal way to stop these misleading depiction of such kind of practices? आई थिंक जो जो हो रहा है वो सोसाइटी में जो होता है, पिक्चर्स आर शोइंग दैट ओनली.
So they are showing live-in relationship, and he's right, it is misleading students and people of society कि वो उसको प्रैक्टिस ही करने लग जाते हैं इन मूवीज दे वॉच. बट दिस इज वॉट वी सी सिंस 15 ईयर्स. दिस इज हैपनिंग इन इंडिया बिहाइंड कर्टन्स. सो दे हैव मेड अ पिक्चर अबाउट इट. सो इसका हम कुछ नहीं कर सकते, पर हम पेरेंट्स टीचर्स और सेमिनार से हम ये जरूर कर सकते हैं बच्चों को अवेयर दिलाने के लिए कि वो रिलेशनशिप्स में ना पड़े. वो मोबाइल फोन ही है जो कनेक्ट करता है सबको, और जब वो मोबाइल फोन वो कनेक्ट कर देता है, वो पेरेंट्स को की ड्यूटी है चेक करना कि वो मोबाइल फोन पे नहा रहे और उनके मोबाइल फोन वो किस किस से बातें कर रहे हैं. अगर पेरेंट्स चेक करेंगे तो लिव इन रिलेशनशिप और गलत जगह बच्चा फंसेगा ही नहीं. वो अपना काम, उसका ब्रह्मचारी आश्रम है, उसको तो काम करना है. एंड दिस लिव इन रिलेशनशिप वो अडल्ट के लिए, दिस इज नॉट फॉर चिल्ड्रेन. सो वी कांट डू एनीथिंग. द पिक्चर्स वो सेंसर पास करता है, और वो जो सोसाइटी में होता है वो वही होता है जो वो बाद में बनाते हैं पिक्चर. अब सास बहू के सीरियल जो चले हुए हैं, जो कई सीरियल ड्रामा चला हुआ है, वो घरों में हो रहा है तो वो चला रहे हैं ना, तभी वो दिखा रहे हैं, और उसको देखकर लोग और सीख रहे हैं. अब उसी जो सर बोल रहे हैं उसको देखकर और जो इनोसेंट बच्चे हैं वो सीख रहे हैं. वो गलत है. हमें बच्चों को अवेयर करना है इस चीज से कि मैं आई एम रियली थैंकफुल टू मैम जो इन्होंने ये सेशन रखा, और बच्चों के लिए स्पेशली कि उन्होंने बच्चों को अवेयर कराया. दिस इज नीड ऑफ आर. हमें ये बच्चों को डिफरेंट सिखाना है कि लिव इन रिलेशनशिप क्या है, उसमें कैसे पढ़ना है. अगर पढ़ना भी है तो उसका लॉ है. आप अगर लड़का रहने लग जाएगा लड़की के साथ 3 साल, उसके बच्चे हो जाएंगे, उसको तो मेंटेनेंस देना पड़ जाएगा, वो लॉ के एम्बिट में आ जाएगा. उसको अभी पता नहीं है, वो तो वैसे ही रही जा रहा है, पर वो लॉ के एम्बिट में आ जाएगा. तो वो जो दिखाते हैं पिक्चर में, वो लॉ का एम्बिट भी दिखाना चाहिए उनको पिक्चर में, आई गेस, ताकि उन लोगों को पता चले कि ये लॉ ये उसमें आ गए, लॉ में आ गए. और वो जो बीच में जो सेक्सुअली एक्टिव भी है वो बिल्कुल ही गलत है. वो पेरेंट्स टीचर्स को ही समझाना है, जैसे मैम ने अभी वेबिनार कराया बच्चों को अवेयर कराने के लिए. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. Yes, here I want to say thank you, and मैं यहाँ वेलकम करना चाहूंगी HRDC से डॉक्टर जयंती दत्ता, डॉक्टर महेंद्र कौर गरेवाल जी, डॉक्टर मनीषा डायरेक्टर PIMT, एंड सम अदर आर ऑल्सो देयर. सॉरी मैं जितने लोगों को यहाँ आइडेंटिफाई कर पाई, ऑल आर वेलकम. एंड अगर वो कुछ इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं देन दे आर मोस्ट वेलकम. मीन टाइम मैं ये कहना चाहती हूँ कि मुझे बहुत अच्छा लगा कि ये स्टार्ट कहाँ से हुआ था हमारा लेक्चर, और हम जो कहना चाहते थे वो सब तक पहुंचा. मैं ऐसा कुछ नहीं कहना चाहती कि ये सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए है, ये इन जनरल सोसाइटी के लिए है, सबको पता होना चाहिए. क्योंकि वेस्टर्न सोसाइटी में जो हमने सुना, हमने वो करना चाहा और उसको अकॉर्डिंगली अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंगली, ये ना देखते हुए कि लॉ प्रोटेक्ट कर रहा है नहीं कर रहा, सोशली लीगली मॉरली एथिकली ये ठीक है या नहीं है, हमने उसे अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंगली उसे चेंज कर लिया. तो आपने मैम बहुत ही स्ट्रॉन्ग क्लियर सिंपल और डिटेल्ड ओवरव्यू जो दिया है ना, और एंड में जो सजेशंस हैं, आई अप्रिशिएट, आई हैव नो वर्ड्स टू अप्रिशिएट फॉर ऑल दिस. और मुझे बहुत अच्छा लगा कि आपने जो भी ये डिटेल बताई कि इम्पोर्टेंस ऑफ मैरिज, एक सेक्रेट बॉन्ड, और जो कि हम मोनोगैमी हम हिंदू मैरिज पे नॉर्मली फॉलो करने के लिए कहते हैं, एंड द सेक्सुअल रिलेशनशिप विदाउट मैरिज इज इक्वल टू एनिमल्स, बिकॉज एनिमल भी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेना चाहता, एंड द सेम इज हेयर. एनिमल भी कहीं मैरिज कराते तो सुने नहीं है, तो उसमें और उसमें क्या फर्क रह जाता है. एज ए ह्यूमन बींग वी नीड टू सी कि हमारे लिए क्या ठीक है, और हम एज ए ह्यूमन बींग लगे जो भी हम काम करें. जो आप डॉक्ट्राइन ऑफ पुरुषार्थ की बात कर रहे थे कि ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और सन्यास की आप बात कर रहे थे, उसमें जो ब्रह्मचर्य का मुझे लग रहा है, एक जगह यहाँ चैट में लिखा हुआ था कि मॉरल वैल्यू स्टूडेंट्स को पढ़ानी चाहिए. तो मुझे ये लगता है कि जब हम कहते हैं ना कि 25 इयर्स तक, और मन भी तो कहते हैं कि 36 इयर्स तक ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए, तो ये ब्रह्मचर्य आश्रम के बारे में जरूर हमारे करिकुलम में कुछ ना कुछ होना चाहिए. ये हमें ये सजेशन हम लिख के देने वाले हैं. ब्रह्मचर्य आश्रम बच्चों को कहा जाता है कि दे शुड बी कम्प्लीटली डेडिकेटेड टू देयर स्टडीज एंड शुड लीड अ लाइफ फुल ऑफ डिसिप्लिन, एडहेरेंस टू द
numerous with these numerous do's and don'ts, and there should be strong emphasis on the control of senses. जब हम ये अपने सेंसेस पे रोल करना सीख लेते हैं ब्रह्माश्रम में, उसके बाद ही हम तैयार हो पाते हैं गृहस्थ आश्रम में एंटर करने के लिए. तो ये जो इम्पोर्टेंस है आपने जो बताया मुझे बहुत अच्छा लगा, और एक बहुत क्लियर कट आपने डेफिनेशन दी कि लिव इन रिलेशनशिप क्या होता है. प्रोफेसर राजेश ने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा कि बहुत से बच्चे किसे फॉलो करते हैं कि जो भी हमारी मूवीज में डिपिक्ट किया जाता है. बहुत बार वो अपनी सेल बढ़ाने के लिए बहुत एग्जेजरेशन में करते हैं, और स्टूडेंट्स को बहुत ही अच्छी चीज लगती है कि हाँ हम इसे फॉलो कर सकते हैं. पर जब तक उन्हें अवेयरनेस नहीं होगी, जैसे कि आज के लेक्चर से हुई है, तब तक वो उनके पीछे, क्योंकि वो उनके रोल मॉडल विवेकानंदा तो नहीं होगा, कई शाहरुख खान या सलमान खान या इस तरह से. मैं किसी की बुराई नहीं करना चाहती, वो अच्छी बहुत सोशली रिस्पॉन्सिव मूवीज भी करते हैं, पर अक्सर उनके रोल मॉडल्स वो रहते हैं, तो वो जो कर रहे हैं हम वो कर सकते हैं, ये उनके दिमाग में रह जाता है. तो आपने जो बताया कि गवर्नमेंट हैज नॉट गिवन सोशल सिक्योरिटी टू द गर्ल्स, तो ये बहुत सोचने और विचारने की जरूरत है कि किसी भी रिलेशनशिप में आने से पहले, और मैरिज एज ए सेक्रामेंट लेना क्यों जरूरी है. ये सारी चीजें जो है कि आप जो बात कर रही थी स्क्रीन डेफिशिएंसी सिंड्रोम की, तो इसी का कारण होता है कि आजकल आपने देखा होगा कि सोशल मीडिया डिटॉक्सिफिकेशन के कोर्सेज चल पड़े हैं. कहाँ तो हम माइंड डिटॉक्सिफिकेशन एंड बॉडी डिटॉक्सिफिकेशन की ही सिर्फ बातें करते थे, तो अब सोशल मीडिया डिटॉक्सिफिकेशन. तो ये एक ना व्यापार बढ़ाने की वो है, और उसका कारण हम खुद ही हैं. हम अपनी प्रॉब्लम्स इतनी बढ़ा लेते हैं कि दूसरों को हम ये मौका देने लग जाते हैं. सो मेरी स्टूडेंट्स से सजेशंस हैं, और सारे जो भी सुनने वाले हैं उन सबको मैं यही रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि आप सबको अवेयर करें और खुद भी अवेयर रहें. हमारे यहाँ अभी भी सोसाइटी एक हिंदू मैरिज एक्ट और मोनोगैमी को फॉलो करती है, एक सेक्रेट बॉन्ड को फॉलो करती है. उसके लिए मैं आप सबको कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूंगी, पर फिर भी जहां जहां जरूरत है हमें ये बताना चाहिए आने वाली पीढ़ी को कि हमें एक पब्लिक ऑफिशियल एंड परमानेंट रिलेशनशिप रखना है इन द फॉर्म ऑफ मैरिज, एंड मोनोगेमी को फॉलो करना है और चार आश्रम्स को फॉलो करना है, और एक ऐसा बॉन्ड रखना है जो सोशली एथिकली लीगली एंड मॉरली एक्सेप्टेड हो, और हमें किसी भी तरह की गलत प्रैक्टिस में नहीं पड़ना है. सो थैंक यू सो मच एंड थैंक्स टू ऑल द पार्टिसिपेंट्स. मैम रुचिका देख लीजिए, मैम मैंने एक चीज कहनी कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो अपनी लाइफ में एक चीज सीख लें कि शादी भी हो जाएगी तो काम ही करना पड़ेगा. अब आजकल जो लड़ाइयाँ होती है काम ना करने के कारण होती हैं, तो जो ब्रह्मचारी आश्रम है ना उसमें उनको हर चीज सीखनी चाहिए, हर चीज डिपेंडेंट होना चाहिए, ईमानदारी से ही चलें. अगर आपको किसी को छोड़ना है तो भी वो ईमानदारी से छोड़े, ये नहीं कि उसको मोबाइल बंद कर दिया, पहले इतने साल लगा दिए पटाने में, रहने भी लगे और एकदम से उसको कट कर दिया, ये सारी चीजें ना करें. डोंट बी क्रूएल विथ ईच अदर, be very honest and be very hardworking. अपने parents का ध्यान रखें, उनके साथ रहते हैं हम, उनको जैसी शादी होती है कुछ होता है उसको छोड़ देते हैं, वो ना करें, अपनी responsibilities करें, which is very important. moral values सीखने की बहुत जरूरत. thank you. डॉक्टर नीना yes ma'am, yes करेवाल ma'am. पहली बात तो आई वॉन्ट टू कंग्रेचुलेट यू फॉर सिलेक्टिंग सच अ बर्निंग टॉपिक ऑफ द टाइम विच शुड बी डिस्कस्ड रादर एवरी डे इन द क्लासेस, एंड इनको शाबाश देनी चाहूंगी जिन्होंने ये टॉपिक लिया रिसर्च का और उसका एनालिसिस आज दिया. मैं ना एक क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ. आई वॉन्ट टू आस्क समथिंग टू द लर्नर्ड स्पीकर, young speaker. Number one is, what were those sacrifices which were performed by the married couple during those ancient days? And another one is, you have talked about contract marriages. You know, contract ka rivaaj to humare desh mein contract lecturers, now contract agriculture farming,
यू नो हर चीज ही कॉन्ट्रैक्ट होने लगी है. नंबर टू जो डिजिटल का हमने डिजिटल होना बहुत अच्छी बात हुई कोरोना में हमने फील किया तभी टुडे वी आर कनेक्टेड विद ईच अदर. मगर तब हमने ये नहीं सोचा कि हमारी यूथ को हमने डायरेक्शन कैसे देनी है इसका यूज करने के लिए नॉट मिस यूज. और ये ना बहुत ही डीप मामला है. इस पे बायोलॉजिकली भी सोचना पड़ेगा सोशली तो आप सोच ही रहे हैं इकोनॉमिकली देयर आर सो मेनी थिंग्स. वन थिंग मोर आई वांट टू ऐड इज रिगार्डिंग डबल स्टैंडर्ड्स ऑफ अवर सोसाइटी. यू नो डबल स्टैंडर्ड स्टार्टेड मेनी मेनी इयर्स बैक और अवर जनरेशन यू नो अवर चिल्ड्रन हु वर ब्रॉट अप इन दैट एनवायरमेंट. So that is why we have developed like this. Your analysis of India's situation as compared to the other countries that is matching with my vision also. I also feel that their people are much more honest about their relationship, while in India we are not that much honest in our relationship. Although we are having a very very rich heritage. As you have talked in length in your lecture. So that's what I want to say. And let me congratulate Dr. Neena Seth Pajni for organizing such good webinar. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you for nice words. Thank you. Thank you, ma'am. The students have also posted very nice comments for the session. They are really, they have really learned a lot from your session. Thanks a lot. Thank you, Neena ma'am, for calling. Thanks, thanks T. Thanks for joining. Thank you, ma'am. Thank you. Now we are going to sign off. Okay, ma'am.